that Hindustani. Then of course you had the drama. Again it was great drama. Mere paas maa hai. Diwar, Shole. So you had that drama. Then you had a film like Ankush, which was Mumbai ki Galli, Chali. Kacha Paka Navratan Ki Maam Chuna Zyada. That was a dialogue, but it was a kind of a one-off. And then there was this entire parallel cinema. And then you had the 90s ma je prakar no picture lakhaya. Ganivar em thai ke naj lakhaya ho, to pan chalat. E 10 varas taalu vagyo hati industry. To pan vandho na to. Itle ene apne kudi jaiye. To chela 10 varas thi, એક એવી ભાષા સિનેમામાં આવી છે જે બોલચાલની ભાષા છે. અમે લોકો હમણાં જ વાત કરતા હતા ને જુહી કહેતી હતી કે ઇટ્સ ધ લેંગ્વેજ ઓફ કોન્વર્સેશન, ઇટ્સ ધ લેંગ્વેજ ઓફ બિહેવિયર. અને એ ભાષા એ ફિલ્મના પડદા પર લાવનારા જે કેટલાક રાઇટર્સ છે એમાંના ચેમ્પિયન રાઇટર્સ એ અહીંયા બેઠા છે, એટલે એનાથી એ વાતની શરૂઆત કરશું આપણે. પણ એક પ્રશ્ન છે જેની પણ અમે ચર્ચા કરી કે ભાષા કોન્વર્સેશનની થતી જાય છે, લોકો જેવી ભાષા બોલે છે એવી ભાષા સિનેમામાં આવતી જાય છે. ઇન 4 or 5 years આઈ થિંક વી વુડ ઓલ બી મીટિંગ અ ચેલેન્જ વેર વન લેંગ્વેજ આઈ થિંક વી ઓલ હેવ પિક્ડ અપ, દેટ ઇઝ ધ લેંગ્વેજ, દેટ ઇઝ અ સ્પોકન લેંગ્વેજ, બટ દેર ઇઝ અ સોશિયલ ગ્રુપ. And that group, unfortunately, fortunately, is our main constituency. There's a whole segment which unfortunately is becoming proud or feeling proud of not knowing a language. Now, language of conversation is one thing. Representing this class in your cinema as a kirdar is another thing. But catering to this class, if we are met with that, then I think in our art and aesthetics there would be a problem. If I have to represent this kind of a person in my film or in my play, I would be happy to do that. I would have to learn that language. But if someone asks me to cater to that deficiency, then there is a problem. And I have a strong feeling that in 4 or 5 years we all will be perhaps asked to do that. To meri ye bahut badi ek takleef hai ki why should I write? Main aise logon ke liye kyun likhu jinki zindagi ke sare problems ek tomato ke festival mein jaane se hal ho jaate hain. You know, I don't want to write for them. They can be a part of my cinema. So this is the problem that we are all writing in the language of conversation, but this is the challenge which I feel we might be meeting very soon. To atli opening comment karine aa ane dialogue writing na bija bada ayamo vishe aa loko shu mane che eni vat ma jaiye. We'll start with Jyoti. मुझे लगा मुझसे कुछ सवाल पूछेंगे मैं उसका जवाब दूंगी. सडनली नो नो आई थिंक आई अंडरस्टूड सॉर्ट ऑफ व्हाट यू वर सेइंग. मुझे क्या लगता है ना कि दो चीज़ें हैं. एक है नेचुरल एवोल्यूशन है. पहले कोई स्क्रिप्ट नहीं थी, कोई लिपि नहीं थी. केवमैन कुछ ड्राइंग बना देते थे, कुछ थे उनके कैरेक्टर्स, उससे वो अपने को एक्सप्रेस कर देते थे. एवोल्यूशन हुआ, नेचुरल प्रोग्रेशन हुआ, भाषा आई, स्क्रिप्ट आई, यू नो देवनागरी बनी, बाकी लैंग्वेजेस बनी, लिखना आ गया, समझ में आ गया कि ये चीज़ उठाएंगे, कोल है इससे लिख सकते हैं, चौक है इससे लिख सकते हैं, ये पत्थर है इसके ऊपर लिख जा सकते हैं. तो क्या ऐसा हुआ होगा, आई एम जस्ट इमेजिनिंग, कि वो जो केवमैन थे उन्होंने शायद रिवोल्ट करा कि ये वाले लोग तो कहीं और लिखने लग गए हैं, ये तो किसी और तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हैं. वहाँ से एक नेचुरल प्रोग्रेशन हुआ, एक प्रॉपर स्क्रिप्ट आ गई. वहाँ से प्रोग्रेशन हुआ कि हैंड राइटिंग ऐसी नहीं, ऐसी ही होनी चाहिए,
ये नहीं होना चाहिए, जी ऐसे बनता है, ऐसा वाला नहीं बनता है, एफ ऐसे बनता है, ऐसे नहीं बनता है, उसकी डिबेट हुई होगी। वहाँ से एक नेचुरल प्रोग्रेशन हुआ कि कंप्यूटर है, लैपटॉप है, एक्सप्रेस करना ज़रूरी है। अब चाहे लिख के एक्सप्रेस करो या टाइप करके एक्सप्रेस करो, पीपल आर कॉन्स्टेंटली फाइंडिंग न्यू वेज ऑफ एक्सप्रेसिंग देमसेल्व्स, करेक्ट। एंड जैसे जैसे माहौल, जैसे जैसे एनवायरनमेंट चेंज होता जा रहा है, न्यू मीडियम्स आर कमिंग अप। सिमिलरली लैंग्वेज, आई फील इफ दीज आर द टाइम्स वेयर प्रॉबली एवरीवन इज trying to reach out to each other, we are all trying to find out a common ground ki main gujarat mein aake kis tarah se yahan ke logon se baat kar paun, main tamil nadu jaati hu wahan pe kis tarah se wahan ke logon se baat kar paun, wahan ke log jab yahan aate hain kis tarah se north mein aake baat kar paen, kahin na kahin wo barriers aur wo jo boundaries hain wo halki pad rahi hain। mujhe lagta hai jo literary quotient hai wo thought mein hona chahiye, वो थिंकिंग में होना चाहिए। कई बार होता है कि भाषा बहुत ज़रूरी है, इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट, एंड एंड दैट फियर इज़ राइट कि कहीं ऐसा ना हो कि सबको केटर करते करते जैक बन जाए। दैट माइट हैपन, आई डोंट नो, आई एम श्योर जब देवदास, द ओरिजिनल देवदास व्हेन इट वाज मेड, उसमें एक लाइन थी, तब बात करने का तरीका कुछ और था ना, तो शी सेज तुम्हें क्या हो गया है देवदास, एंड देवदास दिलीप कुमार से, और वो कहते थे इसे छोड़ दो, एंड देन अगेन शी सेड, एंड दिस इज नॉट दिलीप कुमार वाली देवदास, ये उससे भी पहले सैगल वाली, एंड अगेन शी सेड देवदास ये तुम्हें क्या हो गया। उसके बाद डायलॉग डिलीवरी फ़र्क हो गई, उस जमाने के लोगों को लगा होगा कि ये तो गड़बड़ हो रहा है, ये कैसे बोलने लग गए हैं, यू नो। सो द वे वी फियर, आई एम श्योर द जनरेशन्स बिफोर अस feared the same thing, and maybe that's why that fear is coming, but I think it's a natural progression, as long as the expression is reaching out, as long as the literary quotient of your thought is retained, as long as you're doing motiba, it's all right, I think. And I don't know, this is the best environment I know, it may have been very different 20 years back, but I'm here talking to you in this environment, and 10 years down the line, people who will come then, I guess they'll think, and if I'm still around, I'll try and change myself according to that, I guess. Thank you. I think I'll put the same, I don't know, Jaideep just said that you have a question in Iraqa, or see the, but I felt that everyone would have a first opening kind of a comment, and then we'll turn it into a conversation first amongst ourselves, and then we'll open it for the audience. Oh, thank you. वो अच्छा रहेगा, हाँ हाँ, yes yes. This one also? Okay, हाँ हाँ, correct correct. So you know, let's go to Jaideep. I remember a scene from Khosla Ka Khosla. बहुत कम बार ऐसा होता है कि हंसते हंसते you know you become, क्योंकि बहुत ही simple line थी and it was delivered also brilliantly. वो घर का प्रॉब्लम होता है तो वो लोग जमीन देखने जाते हैं, एंड यू नो ऑन द वॉल इट इज रिटन यहाँ पेशाब करना मना है, एंड वेरी बिविल्डर्ड ही सेज हम पेशाब करने थोड़ी आए यहाँ, यू नो, सो दैट पेशाब करने थोड़ी आए यहाँ पर, हम तो घर देखने आए, दैट इज यू नो दैट्स द काइंड ऑफ लिंगो दैट इज ब्रॉड, सो आई एम श्योर ही वुड हैव सम नो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स टू से। About that scene, we were very lucky because actor बहुत अच्छा था जिसने वो deliver करी, he just उसने overplay नहीं किया, underplay नहीं किया, वो he's like कई actor होते हैं जो भगवान के बनाए हुए actor होते हैं, he's just one of those. तो हाँ, I was also thinking when you were talking about this, मैंने भी देखा है इन अबाउट से लास्ट 15 ईयर्स, मैंने अपने खुद में देखा है, दूसरों का क्या बोलूँ कि मुंबई में जाती हूँ, शायद जब मैं दिल्ली से बम्बई आया था राइटर बन के, तो मैंने देखा धीरे धीरे शायद मेरी वोकैबुलरी हाफ हो गई, लेकिन मेरी एक्सप्रेस करने की एफिशिएंसी डबल हो गई,
सो इट्स वर्किंग बोथ वेज. ये सच है कि बहुत सारे वर्ड्स जो हैं, जब मैं पहले आया था तो मैं खासतौर पे जब मैं लिरिक्स लिखता था तो मैंने कसम खाई थी कि कुछ वर्ड्स हैं मैं कभी नहीं लिखूंगा, क्योंकि जो हर हिंदी गाने में वही फ्रेजेस हुआ करती थी उस टाइम. और मैंने कंप्यूटर इंजीनियरिंग करी तो मैंने एक प्रोग्राम बनाया था, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लैंग्वेज है लिस्प, उसमें बनाया था हिंदी फिल्म सॉन्ग जनरेटर के. मैंने गिन के फ्रेजेस थी अराउंड 58 कि यही होती हैं ले दे के. तो मैंने कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया था कि आप बता दो टॉपिक और यही तो फ्रेजेस हैं, ये तो कंप्यूटर का काम है, इसमें इंसान की क्या ज़रूरत है, बन जाएगा गाना. तो इनफैक्ट मैं चैनल वी ज्वाइन करने वाला था क्विक गन मुर्गन वगैरह टाइम, उस को लेके प्रोजेक्ट स्टार्ट करने, फिर मैं फिल्म लिखने चले गया. तो हाँ, तो पहले मैं ये सोचता था कि ये वर्ड कभी नहीं यूज़ करूँगा. और अब ये स्टेज आ गई है कि मुझे लगता है यार ये वर्ड अगर मैंने भी अपने गाने में यूज़ नहीं किए तो ये तो वर्ड ख़त्म ही हो जाएंगे. तो मेरे दोनों बोर्ड में एक एक पाँव है तो मुझे खुद नहीं समझ आता कि आई एम बीइंग पुल्ड अपार्ट इन टू. एक तरफ चिढ़ है कि यार बार भाई कितने सालों से वही फ्रेजेस वही वर्ड्स करते रहोगे, दूसरी तरफ डर लगता है कि यार एक फेमिलियरिटी का दे लगे और रिलेटिव्स, चाहे आपकी कोई बुआ है आपको पसंद नहीं भी है लेकिन इसका ये मतलब थोड़ी क्या वो होगी नहीं. तो वो बड़ा है, तो ये है सिचुएशन. द वाया मीडिया दैट आई हैव टेकन आउट इज कि मैं जिन पे फिल्म लिख रहा होता हूँ या शायद ऑटोमेटिकली हो गया, मैं कोशिश करता हूँ उनकी भाषा लर्न करके उनकी भाषा में कर लूँ. जैसे कंपनी है तो एक क्रिमिनल ऑर्गेनाइज क्राइम की, पुलिस की, जो एक लॉ एंड ऑर्डर की दुनिया है, उनकी एक अपनी लैंग्वेज है, एक प्रोफेशन है, प्रोफेशन और जिस जगह में रहते हैं वो उनकी लैंग्वेज, उनकी फ्रेजेस, उनके खासतौर पे स्लैंग्स को डिफाइन करता है. जो सेल्समैन है उनका प्रोफेशन, उनकी ऑफिस थिंग, जैसे वो लड़की को प्रपोज भी करने जाता है तो सेल्समैन उसका दोस्त पूछता है चेक एंड प्री क्लोज करके आना. स्पोर्ट्स पीपल की अपनी एक लैंग्वेज होती है, हॉकी वालों की उसमें अंदर अपनी लैंग्वेज होती है, या मिडिल क्लास डेली वालों की चटते में अपनी लैंग्वेज, किराए के बारातियों की एक अपनी लैंग्वेज होती है, प्लस जो एरिया है वहाँ का माहौल है उसकी लैंग्वेज तो है. तो मैंने देखा ये डर मुझे है ज़रूर, लेकिन मैंने देखा जब तक मैं जिनके ऊपर लिख रहा हूँ ना, अगर वही मेरे माँ बाप भाई बहन है उनको पकड़ के चलो तो निकल जाता है और मज़ा भी सबसे ज़्यादा उसी में आता है. और एक और बात होती है कि इंटेंट क्या है लिखते समय. फिल्म्स लाइक बैंडेड क्वीन, पान सिंह तोमर, दे बीन वेरी ट्रू टू द कैरेक्टर्स. जो व्हाट ही सेइंग, आई एम जस्ट एडिंग टू दैट. तो अगर इंटेंट ये है कि एकदम सच्चाई दिखानी ही है, फिल्म मीडियम इज फिल्म बट ऑलमोस्ट इमेजिन दैट यू गेट ट्रांसपोर्टेड इन दैट प्लेस, तो वो गड़बड़ाएगा नहीं. अगर पान सिंह तोमर एक नॉर्मल कॉमन बोलचाल की भाषा का प्रयोग कर रहा होता तो इट वुड हैव यू नो बीन अ जोल्ट. तो आई डोंट थिंक तिग्मांशु को ये डर लगा होगा. इनफैक्ट तिग्मांशु आई गेस वॉज एक्सट्रीमली यू नो साउंड ऑन दैट कि भाषा यही बोली जाएगी, बुंदेलखंडी ही बोली जाएगी. And he was that, so I don't think he would have that fear. अगर पिकू में बंगाली बोल रहा है, पंजाबी बोल रहा है इनकी डोनर में या इनकी फिल्म में, कंपनी के लोग, तो हमको वो डर उतना है नहीं अगर हम ट्रू टू द कैरेक्टर हैं. पर अगर हम पॉट बॉयलर्स बना रहे हैं तो एक जेनेरिक टोन है, जेनेरिक गाने हैं, जेनेरिक लुक, यू नो इट्स ऑल केटरिंग टू लोएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर. राइट नाउ ऑल दिस इज वर्किंग बिकॉज़ इट्स यू नो ऑल योर फिल्म्स आर big hits. Like Piku is, you know, from the language perspective, it's a wonderful refreshing thing to have Kosla Ka Dosla or your film Ritesh. So that's the, right now it's happening. Only thing is that I'm just worried that in like 4-5 years we don't end up catering to people who are very proud of their deficiencies, because that's our constituency. That's the only worry which I, you know, kind of foresee. I think that fear is also a little bit, you know, it's also a show business perpetuated thing. ऐसा नहीं है, risk नहीं है, risk तो है, लेकिन ये show business perpetuated कि अगर हम हमें से किसी भी कोई भी फिल्म देख लें, चलो चक दे देख लें, उसमें 16 अलग अलग डायलेक्ट्स हैं, हिंदी की डायलेक्ट्स हैं लेकिन देश के अलग अलग पार्ट्स हैं, नहीं वो हिंदी जैसी होती सही हिंदी या जो भी लोग मानते हैं वैसी नहीं बोल सकते, उनको जैसी टेढ़ी मेढ़ी टूटी फूटी आती है वैसी बोलते हैं. दैट्स द ब्यूटी एग्जैक्टली. या जैसे कंपनी में मोहनलाल सर प्लेड ए कैरेक्टर, प्लेड मलयाली कॉप, तो उनकी गलत हिंदी सीखने में 3 महीने लग गए थे मुझे, तो वो और उन्होंने किया इतने मज़े से. सो द थिंग इज के यू नो व्हाट हैपेंस इज के
if the what she said ki agar your intent is got by that young audience theoretically to chak de ki sari ladkiyan aap dekho to shayad they were not living in malls or multiplexes ya matlab they were not in the catering business that way and that also was jaise hum pehle baat kar rahe the ki pehle din koi dekhne aaya bhi nahi tha shayad isi reason se nahi aaya tha ki yaar ye kya hai uncool se log hai to so लेकिन जब उन अनुकूल लोगों ने अपनी बात जो कि अपनी बात मतलब कि एक्चुअल वुमेन एथलीट्स की बात हमारी बात नहीं उन्होंने अपनी बात रखनी शुरू करी तो द सेम जनरेशन बॉट देम सो आई थिंक द फियर इज देयर बट द वे आउट प्रोबेबली आई थिंक देयर इज नथिंग मोर फ्लैम्बॉयंट इन द वर्ल्ड देन ऑथेंटिसिटी एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली दैट्स द वरी दैट वी डोंट एंड अप मिसिंग ऑन दैट दैट्स द रितेश व्हाट्स योर टेक ऑन इट बहुत ही मतलब मुझे लगता है मुद्दा ही कॉम्प्लेक्स है थोड़ा माइंड स्वीपर जैसा है अब सारी चीज़ें बैलेंस करके भी कहीं भी माइंड फट सकता है पहले तो जैसे जयदीप बता रहे थे जो भी बता रही थी एक सेफ्टी नेट तो आपका यह है कि आप जॉनर रीजन कैरेक्टर का बैकड्रॉप क्या है उन चीज़ों का अगर आप मेंटेन करोगे तो बहुत मुश्किल है किसी का आपके ऊपर सवाल उठाना कि ये ऐसे क्यों बोल रहा है ऐसे क्यों कर रहा है इसकी क्या हिंदी है देयर आर सो मेनी हिंदीज जो हिंदी हम यूज़ करते हैं दूसरी बात है कि ये डिसीजन आपका क्लियर कहीं कहीं आप लाइन क्रॉस तो नहीं कर रहे हो बिटवीन कम्युनिकेशन एंड डम्बिंग डाउन वो भी आपका चॉइस है फिर तीसरा ये प्रेशर है वाई मीडिया का ऑडियंस तक पहुंचने से भी पहले हम शायद बहुत सारे ऐसे स्क्रीन राइटर्स या डायरेक्टर्स के साथ काम करते हैं जिनकी मदर टंग या रोज़मर्रा की भाषा भी हिंदी नहीं है बट वो हिंदी फिल्में बना रहे हैं तो मैंने ऐसे लोगों के साथ भी काम किया है जिनकी 900 वर्ड की हिंदी की वोकैबुलरी है अब एक तरीके से मैं इस पे अपने आप को शाबाशी दे सकता हूँ कि मैंने 900 वर्ड के अंदर ऑपरेट किया एक तरीके से मैं गुस्सा भी हो सकता हूँ कि यार कैसे लोगों के साथ फंस गया हूँ जयदीप ने एक अच्छी बात बताई कई बार आपको लगता है कि आप बहुत स्किलफुल हो इसको इतने सारे वर्ड्स नहीं आते फिर मैंने लिख लिया दूसरी तरफ से वही है जो आजकल आर्टिकल पढ़ने में भी हो गया है कि 4 मिनट रीड 3 मिनट रीड करके आप दुनिया तो बर्बाद नहीं कर रहे हो दूसरी तरफ आपका चैलेंज है तो ऐसा सेट की थोड़ा माइंड स्वीपर जैसा है true to genre, true to character, true to region. The so many Hindis we talk about. जैसे पान सिंह तोमर को बिनमराने की भाषा से निकाल के वो सडनली आपके लिए सरल नहीं बोल सकता है कुछ फिल्मों में खूबसूरती के साथ वर्क भी करता है कुछ फिल्मों में प्रॉब्लम होती है जैसे ओमकारा जो अपने आप को कहीं और बीच में प्लेस करती है उसमें जब वो रीजनल जो वेस्टर्न यूपी की भाषा बोली जाती है वो लिटरली आपकी बॉम्बे की ऑडियंस नहीं समझेगी तो क्या उसमें सबटाइटल्स यूज होने चाहिए या क्या सिर्फ टच दे के आप निकल सकते हैं उस रीजन का टच दे के निकल सकते हैं सो आई थिंक देर आर स्पेशली क्योंकि मैंने डायलॉग दूसरों के लिए ज़्यादा लिखा है थैंकलेस जॉब भी है टैक्सी राइटिंग है बहुत बुरी किस्म की उसमें उनको समझना कि वो एक अंग्रेजी जो आपकी अपनी भी नहीं है जो कहीं और से है उससे वो हिंदी में क्या चाह रहा है वो समझना भी बहुत मुश्किल है सो आई थिंक इट्स अ थैंकलेस जॉब इट्स अ चैलेंजिंग जॉब एक जिम्मेदारी का काम भी है और एक जूही ने शायद जब हम लंच कर रहे थे एक बात कही थी कि मैं जब सिनेमा में जाता हूँ टिकट खरीद के जाता हूँ वहाँ अगर मुझे इतनी ही सिंपलिसिटी में डिज़ायर है तो फिर मैं बाहर ही रहूँ बाहर चल रही है और जैसे एक फिजिसिस्ट दूसरे फिजिसिस्ट से बात करता है दैट्स डिफरेंट फ्रॉम हाउ आई वुड टॉक टू से जयदीप तो कई बार तो आपको कॉम्प्लेक्सिटी या लैंग्वेज की रिचनेस या एक हाइपरबोलिक एलिमेंट भी लाना पड़ेगा फॉर एग्जांपल मैं एपिक्स कर रहा हूँ या ड्रामा कर रहा हूँ उसमें तो मैं कुछ तो लाऊंगा एक लिटरेरी एलिमेंट उसमें हो चॉइस ऐसी है कि जैसे बहुत बार थियोरेटिकली हमने सुना है कि सिनेमाटोग्राफर से कहा जाता है कि सिनेमाटोग्राफर का काम दिखना ही नहीं चाहिए डायलॉग राइटर से कहा जाता है इतना अच्छा हो कि डायलॉग दिखना ही नहीं चाहिए प्रॉब्लम यह है जब भी काम अच्छा होता है वो दिखता है और बड़ी ज़ोर से दिखता है तो ये भी एक प्रॉब्लम है फिर एक जेनेरिक रूल्स बनाए गए हैं कि डायलॉग जितना कम हो वो ज़्यादा बेटर डायलॉग है कई बार सही है कई बार गलत है जैसे घर में जब मैं गुस्सा हो जाता हूँ मैं एक्सप्रेशन से गुस्सा कन्वे नहीं करता रियल लाइफ में भी लोग नहीं समझ पाते उनको लगता है कि शायद पेट में दर्द है उसके तो आप चिल्ला के ही आपको एक्सप्रेस करते हो देयर आर सो मेनी चैलेंजेस इट इज़ एट द एंड ऑफ द डे व्हेन यू आर सबमिटिंग दैट पेज और यू हैव सेड कि भाई मेरी तरफ से ओके है आप 7, 8, 10, 19, 20 चीज़ों का ध्यान आपको रखना पड़ेगा खासकर डम्बिंग डाउन का कि इतना ईजी आपने लोगों के लिए कर दिया है कि उनके लैंग्वेज स्किल्स ही हमेशा चैलेंज रहे आई थिंक सॉरी एक और चीज़ है एज ए स्क्रीन राइटर जो एक हम लोगों के काम में फ़र्क
है दूसरे राइटर्स के मुकाबले में कि हम हमारा हम लैंग्वेज ऑफ सिनेमा में बात कर रहे हैं, तो हमारे पास ये हर सीन में या हर मोमेंट में वी आर कॉन्स्टेंटली प्लेइंग के यार ये बात कह के अच्छी कन्वे हो रही है या चुप रह के अच्छी कन्वे हो रही है, सपोर्ट ऑफ विजन या ये इस पर्टिकुलर शॉट से हो रही है, ये कुछ बिना बोले अपनी गाड़ी निकाल के ले जाए उससे बेटर हो रही है, या ये मैं बैकग्राउंड स्कोर वाले पे छोड़ूं शायद बैकग्राउंड स्कोर से हो रही है, या ये साउंड डिज़ाइन में अच्छी तरह हो रही है, या मे बी आज इसने क्या कपड़े पहने हैं उससे कुछ आज सुबह कैसी इसकी है ये कन्वे हो रहा है। तो एक तरह से हमारे पास औजार काफ़ी सारे हैं, डायलॉग जो है हमारे औजारों में ऑब्वियसली सबसे सामने आता है, लेकिन हमारे पास हर नंबर के पेचकस पाने सब कुछ है और उनको यूज़ करने में एक्चुअली देयर इज अ होल लॉट ऑफ एंजॉयमेंट इन आवर मीडियम विच समहाउ वो हमें ही पता है कितना मजा आता है। तो एक रितेश की बात से भी वो बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा जो बाहर आया कि डायलॉग शुड इट बी मिनिमल, दैट्स ऑलवेज अ यू नो दैट्स व्हाट वी डिस्कस एंड एज यू राइटली सेड नो देयर आर सो मेनी टूल्स दैट अ स्क्रीन राइटर इज एक्चुअली यूजिंग, बट चूंकि आज हम सिर्फ डायलॉग की बात कर रहे हैं तो व्हाट इज योर टेक ऑन इट जूही, दैट शुड इट बी मिनिमल or you should be you know you free to say for instance write a one page dialogue, or would you be very worried if you organically end up writing a one page like a soliloquy or a monologue, would you be very worried, or if it comes organically you would be happy with it? I think character khud define kar deta hai ki wo batuni character hai ki kam bolne wala character hai ya wo ek din bolega usi din khari koti sunayega. Inke madari mein इरफान थ्रू आउट द फिल्म एक बैलेंस्ड कॉन्वर्सेशन है, एक बैलेंस्ड डायलॉग है, कहीं पर बहुत लंबा नहीं है, पर वो जो लास्ट के 15 मिनट हैं विच इज़ वेरी ही आई थिंक कम्प्लीटली टेक्स ऑफ, ही सेज एवरीथिंग, जितनी उसकी भड़ास है सिस्टम के खिलाफ जो भी कुछ है इट कम्स आउट एंड इट नीड्स एट दैट पॉइंट इन टाइम, फिल्म नीड्स इट. तो ये समझ तो बहुत ज़रूरी है कि ये कैरेक्टर जा क्या रहा है, चाह क्या रहा है, बोलना क्या चाहता है, क्या एक्सप्लेन करना चाहता है, एंड अकॉर्डिंगली यू नो लाइंस आर रिटन, अकॉर्डिंगली कॉन्वर्सेशंस आर रिटन. बट अगेन यू नो इट रियली डिपेंड्स. आई जस्ट गिव यू एन एग्जांपल, किसी को माय ग्रैंडफादर कैन आई टॉक अबाउट हिम, क्योंकि यूपी से हम लोग तो भाषा में एक नेचुरल सटायर है, एक नेचुरल तीखापन भी है. तो उनको अगर मेरे भाई को बोलना होता था कोई भी कहना है, टीका टिप्पणी करनी है, तो ही वुड से जब 100 मूर्ख मरे थे तो उनकी रूहों का सत निकाल के तुम्हारी माँ को दिया गया होगा इंजेक्शन में, तब तुम पैदा हुए. वो सीधा उसको मूर्ख भी बोल सकते थे ना, एक शब्द में, कम शब्दों में एक शब्द में बोल दिया तो मूर्ख हो, लेकिन वो नहीं बोला जब 100 मूर्ख मरे उनकी रूहों का सत निकाल के दिया, क्योंकि वो उनके कैरेक्टर को सूट करता है, बिकॉज आई नो दैट पावर है उसमें, एंड इट बिकॉज द स्ट्रेंथ, द लिटरेरी स्ट्रेंथ वॉज विथ हिम. He was a well-read man. He knew Hindi. He knew satire. So he used it. Therefore, if your character is such character, is such a character, jo well-read ho, jisko bhasha ka gyan ho, jisko duniyadari ka gyan ho, natural hoga ki niklengi uske muh se cheeze. And playing in silences, it's good. But naturally, as our audience, as a country. Right. Ek dusra mudda ye tha, which is again very important. To be live in a kind of an environment, I mean film industry, it can become a kind of a cocoon, and hamari bhi ek office space hoti hai, hamara bhi ek daftar hota hai jo alag hota hai thoda, lekin hum wahan jaate aate hain, and then the awards and the directors and the wo puri ek industry hai. Now everyone else can in a way sort of afford to be in that zone, but we as writers need to go out of that zone constantly and be in touch with the world. To ye kahan tak matlab dialogue writing mein all three of you, it's very very evident from your work that you're not disconnected. I also try very hard in my plays or for you know as a playwright I'm very conscious that I'm not disconnected with the world at every given opportunity. I keep myself completely attached to the
to the basic. How hard do you find doing that in the film industry? And how fearful you are that if you are sort of engulfed or if you are like caught, you would lose that teeth? I think that's my biggest fear. सबसे ज़्यादा डर अगर मुझे किसी बात से लगता है तो एक ऐसी सक्सेस से जो मुझे ख़त्म कर दे. लकीली इंडस्ट्री में एक एडवांटेज है हम राइटर्स को कि हमको इतना फेमस होने ही नहीं देते हो कि कभी हमें सब्जी वाले से बात करने में तकलीफ़ हो या आम जनता से मिलने में तकलीफ़ हो. वो इंडस्ट्री का राइटर्स पे करम है, इसको आप डिनाई नहीं कर सकते. डायरेक्टर्स ने खुद को कोकून में बंद करके बर्बाद कर दिया, अपना और दूसरे का क्रेडिट लेके भी. वो बहुत अच्छी बात है. अब उससे हमको एक प्रॉब्लम हो रही है उनको सुनाने में. तो हम लोग आराम से घूमते हैं, सुनते हैं, ऐसे जगहों पे जाते हैं, बहुत सारी हिंदी सुनते हैं, बहुत सारे दिमाग सुनते हैं. ऑटो वाले टैक्सी वालों के भी राइटर फेवरेट हैं. पता नहीं उनके अंदर कोई मैग्नेट लगा हो तो उसको पता चल जाता है ये राइटर है. मतलब मुझे दुनिया भर के लोगों ने कहानियाँ सुनाई हैं. करेंट फेवरेट्स मेरे जजेस, ब्यूरोक्रेट्स और पुलिस वाले हैं. सबको लगता है उनके जीवन में एक कहानी है तो मैं वो सुनता हूँ, और अलग अलग भाषा और अलग अलग हिंदी में सुनता हूँ. तो आई होप कि अगर कोई झलक उसकी आ रही है आसपास की फिल्मों तो बहुत अच्छी बात है. कोशिश रहेगी कि आदमी ना फंसे. बट एज आई सेड कि हर डायलॉग के बारे में मतलब मेरे दिल के करीब है डिस्कशन. तो मैं इसमें बहुत ज़्यादा एकेडमिक भी हो सकता हूँ, खतरा है. इसमें एक एक लाइन का कुछ 10-11 पैरामीटर्स पे इसको करेक्ट बैठना पड़ेगा, चाहे वो लेंथ को लेके हो, चॉइस ऑफ वर्ड्स को लेके हो. ये बहुत कॉम्प्लेक्स है. अब मैं कुछ फिल्में देखता भी नहीं हूँ, मैं गेस करता हूँ कि ये रणबीर कपूर शायद कोई लंदन में आदमी है, इसका पूरा गाना उर्दू और पंजाबी में है जिसके बहुत मुश्किल सारे वर्ड हैं, क्या ये डायलॉग भी वैसे बोलता है कि ये छूट खाली लिरिसिस्ट को है, इतनी उर्दू बोलेगा कि नहीं बोलेगा. तो बहुत सारे मतलब एक लिटरली चेकलिस्ट होती है डायलॉग राइटर की, क्योंकि हंस देते हैं लोग. गलत लाइन जब आती है तो उसका बहुत मजाक उड़ाया जाता है कि अरे यार ऐसे कैसे. और डायलॉग राइटिंग का हमारे यहाँ लोगों को प्रेम भी है. वो कभी नहीं ऑडियंस में, मैंने देखा है हॉल में पूछते हुए कि कौन सा विजुअल छूटा, कहाँ से पैन हो रहा था, कभी नहीं पूछते. क्या कहा तो मैं बचपन से सुनता आ रहा हूँ, और इंग्लिश फिल्मों में भी क्या बोला भाई साहब इसने. सो क्या बोला इज वेरी समाउ इम्पॉर्टेंट. तो हमारी जिम्मेदारी है कि अगर वाली सही में बोल रही थी, काफ़ी लोग बोलते हैं कि हमारे ग्लोरीफाइड रेडियो प्लेस शूट होते हैं, तो कम से कम रेडियो का एलिमेंट अगर हम सुधार लें तो वो भी ठीक है, चलेगा. क्या क्या पैन हुआ वो नहीं पूछते, लेकिन क्या क्या बोला वो पूछते. दैट मींस इट्स इट्स वेरी यू वांट टू से समथिंग सेइंग आल्सो. हम साउथ एशियंस बातूनी कल्चर है तो, और पाखंडी भी हैं, तो कुछ करें ना करें बोलने में बहुत विश्वास है हमारा. बोल के दुनिया चेंज कर देते हैं. तो कर दो, दैट्स आवर फिलॉसफी. हमने बोल दिया तो हो गया. मतलब ऑल्सो के सब भाई भाई हैं, किसी रिलीजन में कोई लड़ाई नहीं करते हैं, सब कुछ बहुत अच्छा है. हम बोल के निपटा देते हैं, देशभक्ति है वही है सब कुछ है, सड़े पे कूड़ा डाल देते हैं लेकिन देशभक्ति करके आगे चलते हैं. तो दूसरा ये है, व्हाट यू वर सेइंग अबाउट लूजिंग टच, वो एक जेन्युइन इशू है. वो जेन्युइन इशू इसलिए है क्योंकि खासतौर पर जिस फील्ड में हम काम करते हैं उसका एक 90% पार्ट शो बिजनेस का पार्ट है. हमारी जॉब राइटर्स की या फिल्म मेकर्स की है, लेकिन हमारा बिजनेस जो है वो शो बिजनेस है. जिसने अपना खुद ही नाम शो का बिजनेस रखा हुआ, तो जो अपने आप को खुद ही शो बिजनेस कहता है वो कितना दिखावटी हो सकता है वो खुद ही सोचने की बात है. तो उसमें ऑब्वियसली इट्स लाइक अ वेरी हाई इंटेंसिटी मैग्नेट्स जो हमेशा, जिसकी वेव्स हमेशा आपको इधर उधर झुलाती रहती हैं और आपको उससे बच के निकलना पड़ता है. बिकॉज व्हाट आई ट्राई टू रिमाइंड माई सेल्फ इज के हम जो राइटर हैं हम शो बिजनेस के लोग ऑडियंस के बीच में नहीं है कि देखो आज मेरी पार्टी में फिल्म वाला आया है. चाहे वो कभी होता भी है, लेकिन इसमें हमारी बड़ाई नहीं है. हमारी बड़ाई इसमें है कि हम लोगों के रिप्रेजेंटेटिव शो बिजनेस में हैं, ताकि हम शो बिजनेस को ना भटकने दें. दैट्स अ वेरी वेरी इम्पोर्टेंट ऑब्जर्वेशन. एक दूसरी बात ये है कि यू ऑल एट अ गिवन पॉइंट कहीं ना कहीं कोशिश ये रही है और कि डायलेक्ट्स को हम ज़्यादा से ज़्यादा
फिल्म में ले कर आए. आई मीन स्पेशली वो तुम्हारा पैशन लगता है. तो हाउ वुड यू डील विथ दैट पर्टिकुलर थिंग. बिकॉज आई ऑल्सो समटाइम्स व्हेनेवर आई टॉक टू माई एक्टर्स व्हेन आई एम डायरेक्टिंग अ प्ले आई ऑलवेज टेल देम डोंट एक्ट बिहेव. And one intelligent actor said, "Then don't write release." So that, so आप भी लिखो मत. आप सिर्फ you know release your experience and then that would be then I would be able not to act but behave. तो एक तो ये था कि एक dialogue जो behavior लगे और दूसरा dialects. इन दोनों चीजों पे थोड़ी बात करके फिर हम ऑडियंस के लिए छोड़ दें. मुझे सोचने का एक मिनट चाहिए क्योंकि सी यू राइट कि अभी क्या है कि हम किसी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के ऊपर फिल्म नहीं बना रहे हैं. खाली एक एंग्री यंग मैन नहीं रहा है हमारी इंडस्ट्री में एज अ हीरो. खाली एक प्रोटैगनिस्ट नहीं है. वी हैव ब्रॉड स्टोरीज फ्रॉम वेरियस कल्चर्स. हर तरीके के लोगों को के बारे में स्टोरी है. अगर दिल्ली में है पिंक एक सर्टन माहौल है. एक हरियाणी बन है. एक जाट बना है. तो वो और हिंदी में दिल्ली में जितने भी पुलिस वाले हैं ज़्यादातर हरियाणा से हैं जाट हैं. तो नेचुरल है कि उनकी भाषा में वो रहेगा ही रहेगा. वो चाहते हुए भी वो बहुत ही ऑर्गेनिकली अगर एक बहुत सभ्य भाषा का प्रयोग करा तो वो खटकेगा कि ये कैसे बात कर रहा है. वो लिखा ही नहीं जाएगा. नो बट डू यू रियली वर्क लाइक से फॉर इंस्टेंस इफ यू आर फ्रॉम दैट बेल्ट देन इट्स ओके. बट इफ यू आर पिकिंग अप अ स्टोरी फ्रॉम सम अदर रीजन डू यू रियली गो एंड वर्क एंड इफ यू डू दैट देन हाउ फॉर हाउ लॉन्ग एंड हाउ व्हेन डू यू फील यू बिकम द मास्टर ऑफ दैट पर्टिकुलर नॉट मास्टर बट एटलीस्ट यू योर या कि कब ऐसा लगता है कि इस डायलॉग के साथ मैं कंफर्टेबल हूँ. एटलीस्ट आई वुड बी एबल टू गिव दैट फ्लेवर. सी खाली डायलॉग ही नहीं एक्चुअली. अगर आप किसी पर्टिकुलर कल्चर के कैरेक्टर को आप रोल दे रहे हैं अपनी फिल्म में कहीं और का है वो अगर बंगाली है सपोज करिए या बिहार का है तो इट इज़ नॉट जस्ट हिज भाषा. उसका जन्म किस फैमिली में हुआ है वो ब्राह्मण में हुआ है कि कायस में हुआ है वो किस स्कूल में गया. बहुत बहुत सारे बेसिस पे रिसर्च करनी पड़ती है उस कैरेक्टर के बारे में. भाषा तो अल्टीमेटली फाइनली वो बोलता है एज एन इन्फ्लुएंस ऑफ ऑल दोज थिंग्स. अगर वो आउटपुट है भाषा सिर्फ आउटपुट है. उसके लिए ये समझना ज़रूरी है कि वो कॉन्वेंट में गया या सरकारी स्कूल में गया. उसके फादर मास्टर थे या उसके फादर प्रिंसिपल थे. उसके घर में बहनें ज़्यादा थीं या उसके घर में तीन बड़े भाई थे और वो सबसे छोटा भाई था जिसको यू नो. Bhasha is just a culmination of so many other things. Yeah, I agree, but right research, now because we are discussing dialogue as a... That's what I'm saying, that when you have to do research about what he will speak, the dialogue that he'll have with the audience, it will be this kind of research that you'll have to do. Wo karni padegi, tabhi wo utna convincing lagega wo character. Nahin toh kahin na kahin khatkega. Uske mannerisms bhi uske dialogue hai. Absolutely. There's no doubt about it. But my question was that all that is a part of, you know, part of our upbringing as writers. Correct. That we do all this. Yes. But when it comes to dialect, especially, like say for instance, if I'm required or if I'm assigned to write a film from Southern India, all the rest of the things that you said is something I feel it's my job. But the accent would be, finally it would be perhaps the most difficult part which I pick up and be confident about when I'm like actually putting it on paper. So I was just curious because you all brought, you know, different dialects in your cinema. If see if you're from that belt then it's understandable, but if you're like if it's a foreign region, I just wanted to know what was the process where you felt that, you know, people sitting here would be interested to know that ki kitna usme kya gaya, kitna time gaya, how long did you take, so on and so forth. See, one is your observations. You start meeting those people a lot more. In fact, you naturally start paying more attention. If I'm writing a character from Kerala, ऑटोमेटिकली उतने सारे जो केरलाइट्स मेरे पास आसपास थे अभी तक शायद मेरा ध्यान नहीं गया होगा
वो कैसे बोल रहे हैं, लेकिन बिकॉज नाउ आई एम राइटिंग अ कैरेक्टर नेचुरली मेरे कान खड़े हो जाते हैं. जितनी बार वो केरला कुछ बोलेगा, केरला का पर्सन बोलेगा, उतनी बार मेरे कान खुले रहेंगे. दूसरी बात ये होती है कि यू नो यू ट्राई एंड सी प्रॉब्ली फिल्म्स फ्रॉम देयर, फ्रॉम केरला, मलयाली फिल्म्स. यू विल प्रॉब्ली स्टार्ट व्हेन यू आर राइटिंग, व्हेन यू आर टाइपिंग, यू नो दैट मैकेनिकल प्रोसेस ऑफ टाइपिंग डजंट रिमेन जस्ट यू टाइपिंग वर्ड्स और अ डायलॉग, यू स्टार्ट एक्टिंग लाइक दैट. You know, in process, that I try to become that person, and if it's not coming out of my mouth, I'll not be able to type it. If I'm not being able to enact it, you have to speak it. And इसलिए अकेले में बैठ के काम करना अच्छा है. So I think somewhere all writers, at least film writers, at least writers like us, we are like actors with stage fright. So like. राइटर लाइक यू हो कैसे लाइक थिएटर वाले सब कुछ वो मल्टी टैलेंटेड ज़्यादा होते हैं, सब कुछ ही कर ले, बट कई बार अब अकेले में तो एक्चुअली आप बैठ के अगर 20 कैरेक्टर्स के एंसेंबल लिख रहे हो तो आपने तो हर कोई अपने दिल में एक्ट किया ही है ना, बस दरवाज़ा कमरे का बंद है क्योंकि आप सबके सामने नहीं कर रहे. द अदर थिंग इज आई थिंक ज़्यादातर शायद हम सब लोग ही जो राइटर्स हैं वी आर लाइक कलेक्टर्स ऑफ पीपल एंड मैनरिज्म्स एंड डायलैक्ट्स. किसी को फूल इकट्ठे का, किसी को स्टैम्प इकट्ठे करने का शौक होता है. वो राइटर बनने के बाद नहीं शुरू होता है, वो बचपन से होता है. वो बचपन से ही वो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होता है. वो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है. तो वो उसमें फिर क्या होता है कि आपको लगता है यार ये आदमी कितने इंटरेस्टिंग तरीके से बोलता है, ये आदमी कितने इंटरेस्टिंग तरीके से चलता है, अरे यार ये पुलिस वालों का क्या तरीका बात करने का और एक दूसरे के साथ बैठने का, ये सबको बताओ. सो यू आर फैसिनेटेड योरसेल्फ. So you want to tell everyone, जैसे शुद्ध देसी रवाज में, अब जैसे राजस्थान में 4-5 डायलेक्ट्स हैं एक्चुअली, हर कुछ किलोमीटर में डायलेक्ट ही चेंज हो जाती है. तो जैसे शुद्ध देसी रवाज में हमें उसकी एक एवरेज आउट करके डायलेक्ट बनानी थी. तो अब जब फिल्म निकली बाहर आई तो कई लोगों ने ये कहा ऐसा थोड़ी होता है कि राय के बाराती थोड़ी होते हैं. अब उनको कौन बताया, जो राइटर था वो मोपेड पे मिट्टी में धक्के खा खा के 6 महीने किराए के बाराती ढूंढता रहा था और कितनी मुश्किल से मिले थे, क्योंकि वो बोलते थे पहले 100 लोगों की बुकिंग करो फिर मिलाएंगे, क्योंकि वो छुपे हुए होते हैं. क्योंकि किराए के बाराती कब चाहिए होते हैं, जब व्हाट शी सेज अबाउट मैनरिज्म बैकग्राउंड कब चाहिए होते हैं, जब दो कास्ट में या दो रिलीजन में जब एक साइड की बारात नहीं आ रही होती, एक साइड के रिश्तेदार नहीं आ रहे होते, तो तब किराए के बाराती चाहिए होती. यहाँ आप गल्फ से आए हो, आपके रिश्तेदार सारे ख़त्म हो गए, कुछ बचा नहीं है आपको. हमारे यहाँ कल्चर ऐसी है कि बारात में लड़का किसी को लेकर ना आए तो बोलते हैं इसकी तो कोई गुडविल ही नहीं है आदमी की, किससे लड़की दे रहे हो किसको. तो कभी ये होता है, कभी जो भाग के लड़के लड़की शादी करते हैं उसमें एक साइड की बारात नहीं आती, जो पुलिस शादी करवाती है उसमें बार. तो किराए के बाराती हमेशा शेडी सिचुएशन में यूज़ होते हैं, तो इसलिए वो आसानी से मिलते भी नहीं हैं. तो लेकिन अब ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, जिसको शौक होता है इतनी सब डायलेक्ट्स का. दूसरा एक और है कि एक आप सिर्फ हिंदी फिल्म के राइटर हो तो एक तरह से ना एक लिंग्विस्टिक जेल की फीलिंग आती है, क्योंकि देखा जाए तो अपना देश तो बहुत ही बड़ा है ना, इतनी सारी लैंग्वेजेस हैं, इतने सारे लोग हैं, इतने सारे फेस्टिवल हैं, इतने सारे खाने हैं, तो हमसे ज़्यादा तो अमीर ही कोई नहीं है दुनिया में कल्चरली. तो लेकिन आती अगर आपको सिर्फ हिंदी है इंग्लिश है तो आप क्या कर सकते हो. आप मेरा बस चले तो मैं मणिपुरी में भी लिखूँ, तेलुगु में भी लिखूँ, कन्नड़ा में नहीं लिख सकता, मैं डायलेक्ट तो कर सकता हूँ ना, उसका मज़ा ले सकता हूँ. राजस्थान की चीज़ बैंगलोर में खुशबू पहुँचा सकता हूँ, तमिलनाडु की खुशबू कश्मीर में पहुँचा सकता हूँ, तो वो मज़ा आता है. मतलब ऐसे कोई नेशनल ड्यूटी नहीं है, बट आई थिंक हम सबको मज़ा आता है करने में. सो ही सेड अ वेरी फैसिनेटिंग थिंग दैट वी आर ऑल एज राइटर्स वी आर कलेक्टर्स ऑफ डायलेक्ट्स एंड एक्सप्रेशंस एंड बिहेवियर्स. एक आखिरी सवाल मैं पूछ लेता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हम सब फेस करते हैं, स्पेशली यू वुड बी फेसिंग इट इवन बिकॉज आई गेट टू डायरेक्ट माई ओन स्टाफ. एक्टर जब डब्बू आ जाते हैं आपकी डायलेक्ट बोल नहीं सकते, how angry you are, how what is your everyone please, what is your relationship with, you know, with actors, because sometimes you know you really you meet actors who say main hindi nahi padta hu, you meet actors who are anglicized, you and when you come up with you know especially those very organic linguistical these things, then how angry you are and how you deal with it. See, अब जो मेहनती और अच्छा एक्टर है, जब वो रिदम वो एक्सेंट वो सब कुछ लाता है, उसको बहुत ज़्यादा प्यार हम लोग भी नहीं करते, सारा क्रेडिट हम ले लेते हैं.
जैसे हमी ने किया है, वैसे ही फिर एक सेट ऑफ एक्टर्स है, एक्सेंट तो बहुत दूर की बात है, लाइनें ही याद नहीं होती या उनको टंग ट्विस्टर लगता है, बिल्कुल कंफर्ट नहीं है. आई डोंट थिंक एंगर इज़ द राइट वर्ड. एंगर तो आपको बहुत अपने बहुत काबिल आदमी पे गुस्सा आता है, हाँ तो थोड़ा दया पे आप ऑपरेट कर रहे हो, तो दया के बीच में जितनी भी मदद उसकी की जा सके, क्योंकि कहना तो हमको है, कहलवाना भी हमको है, कुछ कर लेते हैं मदद. क्योंकि मुझे कभी आई डोंट थिंक आई केयर अबाउट द कंस्ट्रक्ट ऑफ द लाइन्स और द रिदम एज मच एज कि जो भी हमने जामा बनाया है, द गाइस ऑफ अ प्लॉट, द गाइस ऑफ कैरेक्टर्स, द गाइस ऑफ सम जॉनर, अगर थीम जब तक कन्वे हो रहा है तो आई डोंट थिंक वी ऑपरेट आउट ऑफ एंगर एक्सेप्ट व्हेन इट्स ब्लेटेंट कि मतलब ये आदमी तो मेहनत करने को भी राजी नहीं है तब. बट नहीं, आई स्टिल स्टिक टू सो दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, यू आर नॉट वेरी वरीड अबाउट द कंस्ट्रक्ट ऑफ द डायलॉग. नहीं, ऑल्दो द एफर्ट इज ऑलवेज देयर, बट अगर उसकी बेसिक इनएबिलिटी है, आई थिंक सब कुछ फेल भी हो जाए लेकिन अगर एसेंस कम्युनिकेट हो जाए तो चलेगा. ऑल्दो आपका यू शुड ट्राई टू टेक ऑल द बॉक्सेस, बट आई थिंक कि जो एक्चुअल सबटेक्स्ट है अगर किसी भी तरह निकल आए, जो भी आपने मदद की है, अब हर एक की मदद करते हो, राइटर की भी, डायरेक्टर की भी, तो एक्टर की भी मदद करके अगर वो सॉल्व हो जाए तो आई डोंट थिंक वन ऑपरेट्स आउट ऑफ अ पोजिशन ऑफ एंगर. बट उनको बहुत मज़ा आएगा अगर वो ट्राई करेंगे, दे विल रियली एन्जॉय, दे विल बी अ डिफरेंट रिवॉर्ड बिगर देन स्टार्टअप ऑल्सो. बहुत मज़ा आता है जब वो आप कुछ ऐसा करते हो जो आपके कम्फर्ट जोन में नहीं है. आई विश दे कुड एन्जॉय मोर, ऐसा मुझे गुस्सा तो नहीं होता. તો આપણે ઓડિયન્સ માટે ખોલીએ 15 મિનિટ. અને યસ, આપણે માઇક એક ફરી શકશે. થોડું આગળ આવી જાઓ ને, જેને પ્રશ્ન પૂછો. આ બધું ખાલી છે, કોઈ નેતા નથી આવવાનું. પ્રશ્નો પ્લીઝ બહુ એકદમ ટૂંકા રાખજો, એટલે હેલો. આઈ હેવ 3 ક્વેશ્ચન્સ ફોર ઈચ ઓફ યુ. ફર્સ્ટ મેમ, માય ફેવરેટ ફિમેલ કેરેક્ટર ઇઝ ધેટ દાદી ઓફ વિકી ડોનર. સો હાઉ ડુ યુ કમ અપ વિથ ધીસ આઈડિયા એન્ડ ઓલ કુલ ડાયલોગ્સ ઓફ દાદી? દાદી કા જો કેરેક્ટર હૈ, બીજી કા જો કેરેક્ટર હૈ, વો પાકિસ્તાન સે ઇન્ડિયા આયા થા, ઠીક હૈ, તો શી ઇઝ ઓલરેડી સીન ધોઝ હાર્ડશિપ્સ पार्टीशन के टाइम का. तो एक होता है ना कि या तो आप उसके लिए एकदम बहुत ही सैड हो जाते हो लाइफ में, या फिर डिफेंस मैकेनिज्म चलता है कि यू यूज होम ह्यूमर विट. एक वो ओल्ड लेडी है तो उनके सालों की जो उनका जो ज्ञान है, जो नॉलेज है, वो अब ऐसे ऐसे डायलॉग्स में निकलती है, ऐसे ऐसी लाइन्स में निकलती है. मटीरियलिज्म आ गया है, पहले शायद बहुत मेहनत करी होगी, एक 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 पैसा करके जोड़ा होगा, अब बहुत पैसे हमारे पास तो मुझे 42 इंच टीवी चाहिए सोनी का. सो वो कैरेक्टर काफ़ी रिप्रेजेंटेटिव है उस जनरेशन का जिसने हार्डशिप्स देखी हैं. बट नाउ स्पेशली पंजाबीज इन लाजपत नगर, नाउ दे लिव लाइफ टू द फुलेस्ट, दे डोंट वॉन्ट टू रिमेंबर द अगली पास्ट बिकॉज दे रियलाइज कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, इंजॉय कर लो, खा लो पी लो, अच्छे कपड़े पहन लो, कब छोड़ के भागना पड़ जाए पता नहीं, क्योंकि वो छोड़ के आए. तो एक वो ह्यूमर वहाँ से आया. और कैसे आया बीजी का कैरेक्टर, क्यों आया, एक्चुअली थर्ड ड्राफ्ट में आया बीजी का कैरेक्टर, क्योंकि डॉली और विकी अकेले एक पंजाबी घर में थोड़ा सा कम कलेश लग रहा था मुझे. मुझे लग रहा था कि कलेश ऐड करने के लिए एक कैरेक्टर और होना चाहिए, तो फिर वो बीजी ने काफ़ी मदद करी मेरी, थैंक यू. अच्छा, डू नो व्हाट दैट पंजाबी थिंग, इफ यू जिस सेम वर्ड खांदा पीता ना इधर बाकी बारिश आ रही. सर, आई हैव वन क्वेश्चन. इन अ पिंक, मतलब वो केस जीत जाते हैं तो आपने वहाँ सर कोई डायलॉग क्यों नहीं रखा? एंड सर, इन शुद्ध देसी, जब उसका मैरिज उसका टूट जाता है तो वो बोलते एक ठंडा लाओ ना, मतलब इतना कूल डायलॉग ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन में कैसे आपने सोचा? मुझे लग रहा पिंक का
सेकेंड था कोर्ट रूम ड्रामा था, अब इतना कह चुका था कि मतलब कुछ बचा ही नहीं था, तो ये था कि इतना बोल चुके हैं, अब जितना कम बोलने की कोशिश करो। तो लास्ट में चूँकि सबमिशन देना होता है डिफेंस लॉयर को, तो एक 6 लाइन का सबमिशन बहुत था। पहले तो वो भी नहीं था, पहले खाली वो नो बोलते हैं, बट फिर हमें लगा कि शायद थोड़ा और कहना चाहिए। बट ऑलरेडी चूँकि कोर्ट रूम ड्रामा में आप बहुत बात करते हो, तो जितना सबमिशन वो कम बोलता है, आई थिंक उसका बेटर इम्पैक्ट पड़ता। आई थिंक अबाउट दैट शुद्धेसी रोमांस के उसकी शादी नहीं टूट जाती, एक्चुअली दूल्हा भाग जाता है। तो व्हाट यू आर सेइंग कि वो मतलब पुरानी फिल्मों में दीवार पे चूड़ियाँ तोड़ती शायद, तो उसके बजाय बैठ जाती है और वो सोचती है कि अब ऐसा हो गया, अब क्या करूँ, अच्छा एक कोल्ड ड्रिंक दो फिर सोचती हूँ पहले। तो नॉर्मली तो यही करते हैं ना हम लोग, एक ये बात है वो ज़्यादा रियलिस्टिक है, और दीवार पे चूड़ियाँ तोड़ना सिर्फ फिल्मों में होता है। दूसरी चीज़ ये है कि जो पिछला सेशन था जो हमने सवेरे किया था, कि अगर आप लड़कियों को दिखा रहे हैं या औरतों को दिखा रहे हैं, तो यही छोटे छोटे मौके आपको जगह जगह मिलते हैं फिल्मों में करने के लिए, कि एक बहन को क्या ऐसा तो नहीं है बहन से दूध का गिलास छीन के भाई को दिया जा रहा है, या ऐसे तो नहीं है कि माँ सबको खिला के और खुद भूखी रह गई। इस छोटी छोटी जगहों पे आप अगर अपना चेक लगा सकें तो आप थोड़ी ज़्यादा फेयरनेस ला सकते हैं अपनी फिल्म में। तो अब इसकी शादी टूट गई, लड़का भाग गया, अब भाग गया तो लड़का गलत है ना उस सिचुएशन में, कम से कम तो इसकी तो गलती नहीं है। इसकी ज़िंदगी अगर आप ऐसा सिग्नल दो कि वो दीवार पे चूड़ियाँ तोड़ ले या रो ले या जहर खा ले, आप ये सिग्नल दे रहे हो कि एक गधा भाग गया इसलिए इसकी ज़िंदगी ख़राब हो गई। तो यही तो मौका है ये दिखाने का कि किसी लड़के पे किसी लड़की की ज़िंदगी नहीं टिकी हुई, ये मौके कभी हाथ से जाने नहीं देने चाहिए। हेलो, कौन है आप ही भाई? हाँ जल्दी। हेलो, संभला आज का जो डायलॉग्स इन हिंदुस्तानी, ये जो हिंदी एंड इंग्लिश ये जुबान के बारे में ना डायलॉग फिल्मों में, या मैं खाली आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ एक ही, थोड़ा जल्दी करिए, टाइम नहीं है। हाँ बिल्कुल, प्लीज। मैं एक टीवी में सीरियल आता है, भाभी जी घर में है, अब हम लोग इतना उसको इंटरेस्ट से देखते हैं, उसमें जो डायलॉग्स है जो स्क्रिप्ट है, तो मैं समझता हूँ कि आप लोग तो इसी लाइन में हैं, तो कभी आप देखे उसके बारे में कि ये स्क्रिप्ट डायलॉग लैंग्वेज जो कहते हैं। जी जी जी, थैंक यू थैंक यू, ज़रूर बताएंगे आपको देख के। यस, वन मोर क्वेश्चन, ओके, देयर इज अ रिक्वेस्ट, बहुत सारे लोगों के पास क्वेश्चंस हैं, तो आपका सवाल जितना हो सके उतना शॉर्ट रखिए, एंड लेट देयर बी अ क्वेश्चन, ले लेते हां जी, नॉट एन ओपिनियन क्वेश्चन। यस, अच्छा, कंपनी नाम की एक फिल्म जो थी वो दो ऐसी गैंगस्टर शख्सियत पे बनी हुई थी कि जिनकी एक मिनट भी जिंदगी की गाली बोले बगैर नहीं गुजरी होगी, फिर भी कंपनी में कोई गाली नहीं थी। आज 10 या 12 साल के बाद मोहल्ला 80 नाम की फिल्म जो गालियों की वजह से सेंसर से पास नहीं हो पाई, तो ये गालियाँ लिखवाना ये डायरेक्टर की डिमांड होती है या आप खुद लिखते हैं, या ये आपने बोला कि बोलचाल की जो लैंग्वेज हम लिख रहे हैं उसका एक पार्ट है? कहाँ पर हैं आप? हाँ, पहले तो थैंक यू कि आपने नोटिस किया कि कंपनी में एक भी गाली नहीं थी, पर उसका रीज़न दूसरा था। उसका रीज़न ये था कि उससे पहले सत्या आई थी सेम डायरेक्टर की, बहुत अच्छे राइटर्स की लिखी हुई थी और बहुत अच्छे एक्टर्स की एक्ट की गई थी, और हमें था कि एक सब्जेक्ट के ऊपर, देखने में तो दूर से तो एक ही सब्जेक्ट लगता है ना, एटलीस्ट रिलीज से पहले तो ऑडियंस को एक ही सब्जेक्ट लगता है, तो हमें लगा कि अगर सत्या से बिल्कुल अलग नहीं करेंगे तो फिर इसमें नया क्या होगा देखने का। तो इसलिए हमने डिसाइड किया कि हम एक क्लासिक फॉर्म रखेंगे, ये सिर्फ लैंग्वेज में नहीं था, ये बैकग्राउंड स्कोर में भी था, ये शॉट टेकिंग में भी था, ये एडिटिंग रिदम में भी था, ये हर चीज़ में था एक्चुअली। हम सब हेड्स ऑफ डिपार्टमेंट्स और डायरेक्टर ने मिलके ये फैसला किया था, इसको एक क्लासिक फॉर्म रखें। दूसरी चीज़ ये थी कि कंपनी वॉज ऑल्सो मोर ऑफ अ बिजनेस फिल्म, सत्या वॉज इन अ वे ऑल्सो एन एक्शन कॉमेडी, वो एक लो लेवल के भाई लोग लड़कों की उस लेवल की स्टोरी थी, कंपनी वॉज इन अ वे अ बिजनेस फिल्म,
कि ऑर्गेनाइज क्राइम ऑर्गेनाइज होकर बिजनेस बन गया है, इट वॉज मोर लाइक अ बोर्ड रूम बैटल. तो अब ये ठीक है कि अब कॉर्पोरेट्स में आप रिजाइन कर देते हैं, उसमें रिजाइन नहीं कर सकते, आपको खत्म ही कर देते हैं जो भी करते हैं, लेकिन इट वॉज मोर फॉर बिजनेस फिल्म. तो हमारा ये इंटेंशन नहीं था कि बिना गाली दिए हम पिक्चर बनाएंगे तो हम कोई बहुत संत साधु संत बन जाएंगे. वी जस्ट थॉट इट वॉज अप्रोप्रिएट बिकॉज इट वॉज अ बिजनेस फिल्म. फॉर दैट मैटर आई थिंक अगर सत्या में जो गालियाँ थी वो नहीं होती तो शायद वो इतनी ऑथेंटिक नहीं होती. मुझे तो बहुत अच्छी लगी थी सत्या में गालियाँ. Okay, one more question from you. Hello. The question I want to ask is, while writing Bhikkhu, you are writing about a physical activity which all of us perform every day, but there must be, while writing, a very delicate line where you must have experienced some sort of a tightrope walk that it doesn't become bizarre or what we call it doesn't become toilet humor. सर वो जो पीकू का जो ट्रक्स है, जो मेन थॉट है वो था इमोशन से ही मोशन है. अगर इमोशन सही है तो मोशन सही है, और ये सत्य है. आपकी जो मानसिक स्थिति है वो आपके पेट पे बहुत गहरा असर दिखाती है. और यू नो, आप किसी डॉक्टर के पास जाएं, सबसे पहले वो आपका पेट चेक करेगा कि यहाँ ठीक है या नहीं है, एंड फिर आगे की बीमारियाँ डिस्कस होनी शुरू करती है. बहुत ही कॉमन रोज़मर्रा की है, लेकिन भगवान ने ऐसा बनाया है हमारा सिस्टम कि इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग एक्चुअली इफ यू स्टार्ट फॉलोइंग इट, कि कल क्या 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 हुआ था जिसकी वजह से आज ये नहीं हो रहा है. एंड यू आर राइट, बहुत बारीक लकीर है, इट शुड नॉट बिकम अ टॉयलेट ह्यूमर. लेकिन इसलिए नहीं बना वो टॉयलेट ह्यूमर क्योंकि एक 80 साल के 75 साल के इंसान के लिए वो ह्यूमर नहीं है, उसकी सच में आप बीती है. तो वो उसके लिए मजाक नहीं है. जब वो उसके लिए मजाक नहीं है तो वो कैरेक्टर मजाक के तरीके से कर ही नहीं रहा, मजाक की तरह से उसके बारे में बात ही नहीं कर रहा, मजाक की तरह से उसके बारे में लिखा नहीं गया. तो इसलिए वो सब चीज़ें ध्यान में रखते हुए पीकू का के लिए वो इशू लिया था हमने. बाकी तो वो हाइपोकॉन्ड्रियाक थे. थैंक यू सो मच सर. जूही मैम, मुझे ये पूछना है कि जैसे पीकू के पीकू में आपने बंगाली बैकग्राउंड लिया, विकी डोना में पंजाबी बैकग्राउंड है, तो ये किस बेसिस पे आपने ये डिसाइड किया कि मैं इस बैकड्रॉप पे ये मूवी बनाऊंगी, या ये कैरेक्टर मेरे पंजाबी होंगे बंगाली होंगे? क्योंकि कुछ ह्यूमर भी उसमें ज़्यादा बढ़ जाता है, मज़ा आता है. हम जो रूटीन में नहीं सुनते हिंदी तो बंगाली में जो बोलते हैं तो मज़ा आता है. तो क्या कोई फिल्म गुजराती कैरेक्टर में भी बेस्ड आएगी, और ये आपने कैसे डिसाइड किया, ये मुझे पहले जानना है. थैंक यू. आई थिंक आपके क्वेश्चन में आपने काफ़ी सारे आंसर्स दे दिए कि सुनने में मज़ा आता है, रोज़मर्रा में नहीं सुनते तो स्क्रीन पे सुनो तो मज़ा आता है. एक बंगाली पड़ोसी हो अगर आपका तो घर में आके आप उनकी नकल उतारते ही हैं. कोई पंजाबी किराएदार हो या पंजाबी मोहल्ले में आप रहते हो और आप खुद पंजाबी नहीं हो तो उनकी बातें आपको मज़ा देती हैं. नहीं, वो एक वजह है. दूसरी वजह ये है कि मेल्यू डिसाइड करते समय वो कैरेक्टर्स वही भाषा बोलेंगे जो उस मेल्यू की होगी, उस एनवायरनमेंट की होगी. अगर पीकू एक इंटेलेक्चुअल पढ़े लिखे घर की लड़की है जिसके फादर का आउटलुक बहुत ही मॉडर्न है, जो अपनी बेटी से कहता है कि शादी में जब तक पर्पस नहीं हो नहीं करूं, ये बात कौन बहुत कन्विंसिंगली कह सकता है, किस प्रांत का इंसान बहुत कन्विंसिंगली कह सकता है? और मुझे लगा बंगाली सबसे ज़्यादा कह सकते हैं क्योंकि विद्यासागर, राममोहन रॉय, उन लोगों ने औरतों के लिए बहुत काम किया है उस रीजन में. और उस रीजन में देवी को माना जाता है, जैसे यू नो पुबाली, शी इज ऑल्सो बंगाली, शी वॉज टेलिंग दैट शी इज नेवर फेल्ट प्रोग्रेसिव इन दैट एनवायरमेंट. तो ऐसी प्रोग्रेसिव बातें मुझे एक बंगाली से सुनने में कन्विंसिंग लगती हैं, इसलिए वो बंगाली थे. जो नहीं, मुझे लगता है वो बंगालियों को ज़बरदस्ती लगता है कि सिर्फ उन्हें होता है, पूरे हिंदुस्तान में, पूरे देश विदेश में ये प्रॉब्लम है कॉन्स्टिट्यूशन की. सो दैट इज़ रियली द रीज़न एक्चुअली कि उस कहानी को कन्विंसिंगली कौन बोल सकता है. अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ से भी है, प्लीज़. हाँ, छेल्लो लो आपने.
કારણ કે આના પછીનું સેશન ચાલુ થાય છે. લાસ્ટ ક્વેશ્ચન. I'm Bhavin and my question is that nowadays there are many series on digital space like Teachers, Permanent Roommates, Triplings and nowadays Humorously Yours is running. So my question is to all of you that as a writer, as a film writer and a screenwriter, would you love to write such series which is on digital space, because they would speak, those characters are speaking in English, okay, and Hindi are like, I mean the ratio is 70-30. So that is in Hinglish basically. So would you love to write such kind of series? I am already writing one and I am enjoying it, although it's not in Hinglish, but it's a very period it's a period thing which on normal television space I would not be able to write that kind of stuff. So it's a very exciting zone. Does anyone else want to take that one? Yeah, I think why not? I think digital ki attraction writers ke liye, or rather let's say long form television ki attraction writers ke liye ye hai ki cinema ka jo ek mahol hai, aur khas taur pe jab se multiplexes aaye, ek mahol aisa ho gaya hai ki bahut celebratory ho gaya hai, aur agar usme aap logon ki aish kara rahe hain aur maze aa rahe hain aur hansi aa rahi hai to acha receive hota hai, lekin कोई ऐसी चीज़ है जिसमें बहुत हंसी मजाक नहीं हो रहा है या बहुत हाई ऑक्टेन एक्शन नहीं है तो समाओ मल्टीप्लेक्सेस का एनवायरनमेंट ऐसा है कि ऑडियंस कई बार शॉर्ट चेंज फील करती है. जैसे आप लोग मल्टीप्लेक्स में जाएं तो आप देखते हैं लिफ्ट में ऊपर ही आप जा रहे हैं, 6-7 लोग पिक्चर देखने से पहले ही लिफ्ट में हंस रहे होते हैं, फिर मल्टीप्लेक्स के फॉयर में आते हैं, पॉपकॉर्न खरीदते हैं, कोई मेहंदी लगाता है, कोई कैंडी फ्लॉस बेचता है, कोई जैसे स्कूल का फेट चल रहा होता है, फिर अंदर आते हैं, पीछे रिक्लाइनेबल सीट्स होती हैं, पहले ऊपर नीचे उछलते हैं क्योंकि हम पहली जनरेशन है जिसको ये नसीब हुआ है, तो उस पर फूले नहीं समाते, फिर वो आके पिज्ज़ा सर्व कर देता है, फिर सॉस नहीं लाता, फिर तू सॉस ले गया, सेंसर सर्टिफिकेट के अफसर का नाम पढ़ के हंसने लग जाते हैं. तो उसमें बेचारी कोई इंट्रोस्पेक्टिव पिक्चर है, सोचने वाली पिक्चर है, वो तो पहले ही दम तोड़ देगी ना, बिकॉज दैट एनवायरनमेंट इज़ एक्सट्रीमली इनहॉस्पिटेबल टू सर्टन काइंड ऑफ सिनेमा, वो उसका पैदा होने से पहले ही गला घोट देता है वो एनवायरनमेंट. तो देयर फोर डिजिटल की ज़्यादातर राइटर्स को, अमेरिका में भी ऐसे हुआ, वहाँ पे जो सिनेमा है वो टीनेज हीरोज या सुपर कॉमिक कैरेक्टर्स पे हो गया है, तो राइटर्स ग्रेविटेट डिजिटल की तरफ से इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि ये भी एक तरह का जेल है, जो मल्टीप्लेक्स पॉपकॉर्न एनवायरनमेंट है ये भी एक तरह का जेल है. तो जो अब हर चीज़ तो ऐसी नहीं बनाई जा सकती ना, मतलब आप एक तरह के तो आदमी नहीं है सिर्फ, तो बाकी चीज़ें आप उस पर एक्सप्रेस कर सकते हैं. सो या आई थिंक ऑल राइटर्स वुड लाइक टू डू इट. One last question from here about portraying Gujarat in Bollywood films. Since we are, you know, the Gujarati Literature Festival, I think it's a little unfair if you see all these films, many films, the dialects carry the films, you know. I'm not able to come up with examples. I think Tapoli language in Rangila, Gangs of Vasepur, but look at Gujarati. Hum dil le chuke sam bhangi na ko todi na ko bhuka kare na ko. Recent Baman Irani film, Kal Ho Na Ho, it's always Gujarati is used for dumbing it down. It's never, you know, the actual sweet Kathiawadi dialect, or it's not used to enrich the film ever. So why is this, and so can we hope to see a change? It's any mazak thai je. Yes. More than authentic. It's never to add richness to the film. Like you have Gangs of Vasepur dialect, Pan Singh Tomar. So why, when will we see the Gujarati dialect enriching the film? Arre mari aavse ne, ekso mein not out. मेरे ख्याल से जिम्मेदारी फिर पहले गुजराती आदमी पे ही है, तो राहुल अटल है क्या, सौम्य देखते हैं क्या करते हैं, तो सवारी सबसे पहले अपने सामान का ध्यान रखें, तो बाकी लोग उतनी इज्जत देंगे मेरे ख्याल से. अभी हमको गुजरात का उंदियू थेपला खाकरा अब समझ में आना शुरू हुआ है. यार एक और रीजन है, ढोकला अगर उत्तर प्रदेश में मिलने लग गए तो कहीं ना कहीं तो रीच हुई है गुजरात की. एंड लाइक यू सेड, ये दोनों फिल्में जिनकी आपने मेंशन करा वो एक गुजराती हैं, उन्होंने बनाई थी. And on a slightly serious note, see, one of the main reasons, you know, I know why you're angry, but that's I think a very typical television problem. You know, whatever television Gujarati producers have done, there I think this problem has been created that it is mimicked, uska ek kism ka mazak kiya jata hai.
But that will change once we start writing serious stuff in. I think ये elementary stages में भी होता है, जैसे शुरू-शुरू में पंजाबी characters बहुत time तक भंगड़ा ही करते रहते थे फिल्मों में, या jokes ही करते रहते थे, या फिसलते ही रहते थे, या low IQ type के दिखाए जाते थे, बंगाली एक तरह से है, तो हम equal opportunity offender हैं, हम पुलिस वालों को कौन सा अच्छा दिखाएं? But to tell you seriously, I think जब शुरू-शुरू में एक culture आती है तो वो थोड़ा सा क्योंकि जो लोग बना रहे होते हैं like I was saying about the multiplex whatever environment तो जो लोग बना भी रहे होते हैं which in this case is Gujarati जो बना भी रहे होते हैं there's a lot of pressure to take out the most obviously entertaining parts of that culture and showcase it so that एक basic ये तो चीज हो जाए कि लोग accept कर लें and then हम अपनी story भी साथ साथ करेंगे so as they get more and more kind of a thing gets more acceptance so automatically kind of layers start coming in ये natural process है ये किसी की मतलब ऐसे कोई intention नहीं है कि एक like I said हम तो किसी को भी by the way the writer of Kaipocho is here and I don't think you will have that complaint from Kaipocho and she's Bengali please stand up and she's Bengali Pupali is Bengali and Kaipocho ma hatu Anjumal Anjum sir, no, no, I think Jaideep, it's also because we haven't had too many Gujarati writers in Hindi cinema. Halaki theater is all Bombay ka actually. Theater ki baat very strange. Ba? No, you have Abhijat. Usko complain karunga abhi. Abhijat ne 3 films mein likhi. Par Abhijat 500 saal mein. Yeah. So it's also that sensitivity is not there and Gujaratis generally have been caricaturized. Because generally across India also Gujarati matlab bhaiya paiso ke piche bhag raha hai, dhokla lathiyan mein se daud raha hai, munafa dhoond raha hai. Wo ek caricaturization waise bhi apni sociology mein hai. Kadhi wo Hindi film ki jo sociology hai usko maddenazar rakhte hue ye hua hai. Abhi ye log aa rahe hain, I mean Saumya has come there and baki ki log bhi aa rahe hain. Alag Ritesh, we were all hoping was a Gujarati, but aapko pata hai wo Gujarati nahi hai. Uska naam hai Ritesh Shah, wo hai Kashmir ka. To aapka jo point jo tha wo bilkul sahi tha iske andar. Ek aakhri sawal puchunga. Jo aaj ke inauguration session ke baad jo ye stand up comedy ka jo session tha na, Sairam aur Kabir jo kar rahe the, wahan ek thodi si behas ho gayi thi. Bhasha ko leke अब तुम तीनों ये फेस करते हो सौम्या कुछ हद तक नहीं करता है क्योंकि वो थोड़ा सा गुजराती में रूटेड है कि हमारा जो एजुकेशन जो है वो अंग्रेजी में रहा हम जो आम रोजमर्रे की भाषा इस्तेमाल करते हैं वो अंग्रेजी है अपन भी आपस में बैठते हैं ज़्यादातर अंग्रेजी में बात करते हैं अपन लोग राइटर डायरेक्टर एक्टर के साथ भी तुम अंग्रेजी में ज़्यादा बात करते हो तो लेकिन तुम जब लिखते हो So then you have to write it for two things. One is that you are writing for characters who in their real life, अगर तुम सच्ची जो organic जो तुम बोल रहे थे नीचे, वो setting हो, तो वो अंग्रेजी में बात करेंगे। लेकिन है हिंदी cinema तो इसलिए हिंदी में उनके पास दुर्वान है number one. Number two ये हो रहा है और ये शायद आप लोगों को जानते भी थोड़ा सा अचंभा होगा कि बहुत सारे ऐसे writers हैं जो जिनकी पहली भाषा जो है मानसिक अपने मन में वो अंग्रेजी है मैं हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की बात कर रहा हूँ अंग्रेजी भाषा हिंदी जानते हैं लेकिन नेचुरल भाषा जो है तो वो अंग्रेजी है तो फर्स्ट ड्राफ्ट जो हम लोग लिखते हैं ये सारे लोग वो कैरेक्टर एक दूसरे के साथ अंग्रेजी में बात करते हैं तो देयर इज अ होल इंग्लिश लैंग्वेज ड्राफ्ट आई डोंट नो वेदर यू आर अवेयर ऑफ दिस या व्हिच इज इट ओके यू पीपल मे नॉट बी डूइंग आई डोंट नो यू डू इट बट देयर आर आई इन फैक्ट आई वुड से ज्यादातर लगभग 50% से ज्यादा जो राइटर्स जो है खास करके नए वाले तो पहला ड्राफ्ट अंग्रेजी में होता है फिर उसको वो हिंदी में डालते हैं अब उसके अंदर एक ट्रिकी बात ये आती है कि जब क्योंकि आई रिमेंबर गुलाम के वक्त और कच्चे धागे ये दो फिल्मों तक हाँ द्रोह काल ये तीन फिल्मों तक मेरा भी फर्स्ट ड्राफ्ट फर्स्ट सेकेंड ड्राफ्ट अंग्रेजी में हुआ करता लेकिन लिखते वक्त इट्स वियर्ड रितेश कि लिखते वक्त आप लिख रहे हो अंग्रेजी में लेकिन उसकी जो रिदम जो है उसका लय जो है वो हिंदी है तो अगर कोई अंग्रेज पढ़े तो उसको ऑड लगेगा कि भैया अंग्रेज ऐसे थोड़ी बात करते तो हिंदी वाला पढ़े उसको लगेगा कि अंग्रेजी में बोल रहा है तू लेकिन खुशबू जो है हिंदी की यार तो ये अजीब एक स्पेस है आई जस्ट वांटेड टू चेक अगर तुम लोगों के साथ ये होता है तुम लोग पहला ड्राफ्ट भी हिंदी में ही लिखते हो नहीं मैं तो ट्राई करता हूँ हिंदी में लिखने की क्योंकि एक बार अगर आप अंग्रेजी में लिख के फंस गए तो फिर वो बहुत टफ हो जाता है उस गली से निकलना तो हालांकि आपको तकलीफ होगी
आपको कोशिश पहला ड्राफ्ट भी हिंदी में ही करनी चाहिए। जब दूसरा कोई ऐसा देता है अंग्रेजी में लिखा हुआ तो उसमें प्रॉब्लम ये होती है कि आप अंग्रेजी में कौन सी हिंदी चाहता है, क्योंकि मालूम तो मुझे है कि हिंदुस्तानी है, अंग्रेज तो नहीं है, बट उसने जो लैंग्वेज यूज़ की है वो कभी कैनेडियन लगती है, कभी ऑस्ट्रेलियन लगती है, जितनी मतलब हम अलग अलग इंग्लिश जानते हैं ना, तो वो एक मुश्किल है। सेकेंडली जो आप रितेश तुम लोग तो कैरेक्टर के हिसाब से ही लिखते हैं ना, तो भले वो राइटर ने अंग्रेजी कोई भी इस्तेमाल की हो लेकिन आप तो कैरेक्टर के हिसाब से उसको हिंदी में डाल। एग्जैक्टली, तो फिर वो सब्जेक्ट टू इंटरप्रिटेशन वाला होता है कि ये इंग्लिश में भी अगर लिखा है तो उसका ये मीनिंग होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कैलकटा में सेट है पिक्चर और आपको इंग्लिश में मिली है, बट उससे पहले है कि जैसे मेरी भी जो मदर टंग है हिंदी नहीं है, आपकी भी नहीं है, ऐसे बहुत सारे राइटर्स हैं जो हिंदी में लिखते हैं लेकिन भाषा जो फिल्मों की है, हिंदी फिल्मों की, वो तो हिंदी कलर ही है और आपने देखी भी वही है। तो आई थिंक उसका जो भी है वही वापस आप वही जो चेकलिस्ट है कि रीजन करेक्ट हो गया, एक्सेंट करेक्ट हो गया, स्टेटस करेक्ट हो गया, उसके हिसाब से आप चलते हो। बट आई थिंक 50-55% अभी भी जो लोग स्टोरी स्क्रीन पे लिखते हैं इंग्लिश में लिखते हैं, उसका एक एको उनके साथ आपको शायद समझ के पकड़ना होगा एज डायलॉग राइटर्स। आपने वो फिल्म देखी है मंथन? You haven't seen Manthan. You must see Manthan. आप जो बोल रहे थे ना कि language adds a richness to it. Manthan, you remember Manthan? Manthan, yeah. कि हाँ, कि वो कैफ़ी साहब in fact wrote the dialogue. Even Mirch Masala. Mirch Masala, then Godmother to a certain extent. कि उन्होंने जो जो rhythm जो है उसका जो लय जो है, लहजा जो है, वो बिल्कुल in fact Godmother का तो बिल्कुल काठियावाड़ी है, लेकिन हिंदी में लिखी थी. But you still get that flavor. Manthan में तो very clearly you get that. तमें जाओ, you know, society अपनी है. मैंने बनाई है, you know? So you can make out there's a Gujarati speaking in Hindi, and that I feel is very beautiful about Hindi cinema. Hindi cinema में we can do that. The adaptation बिल्कुल मंजूर है, क्योंकि also ये ना कहानी है ना, वो कोई जाके वो academically थोड़ी देखने वाला है कि आपने ये ऐसे थोड़ी बोलते हैं, अरे भाई it should sound like that. तो इसलिए हम लोग जो खोजते हैं शब्द है वो credibility, कि it should appear credibly कि भैया ये गुजराती लोग बात कर रहे हैं, जरूरी नहीं है कि it's realistic. थैंक यू वेरी मच. આપણે સમય બિલકુલ થઈ ગયો છે એટલે ગુજરાતી લિટરેચર એસોસિએશન આ ત્રણે રાઇટર્સ નો બધાનો આભાર. મેં મારી રીતે અમે લોકોએ આ સેશનને જેટલું બને એટલું એન્ગેજિંગ બનાવવાનો પ્રયત્ન કર્યો, પણ રાઇટર્સ છીએ એટલે બધી વખતે બધી જવાબદારી અમારી ના હોય એટલે કંઈક કચાશ રહી ગઈ હોય, તો માફ કરજો. થેન્ક યુ વેરી મચ. થેન્ક યુ.